तो आज मैं आप सभी को बताऊंगा किस तरह से आप लोग स्प्लिट एसी का इंडोर का जो ब्लोअर होता है उसको निकालेंगे। ठीक है, तो वीडियो लाइक, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आप लोग कम से कम लाइक जरूर कर देना। यहाँ पर से एक ये रबर होता है वो निकाल लेना, तो वो रबर मैंने उस साइड का निकाल दिया है। अब यहाँ पे मैं आप सभी को दिखाता हूँ, एक पेच होता है। तो ये देखो, ये पेच होता है, इस वाले को पेच को हम पेचकस से खोल लेंगे। ठीक है, अच्छे से खोल लेंगे। और दोस्तों आप लोग वीडियो को लाइक कर देना कम से कम, अगर सब्सक्राइब नहीं करो सब्सक्राइब भी कर देना। आप लोग सपोर्ट करोगे भाई को, ठीक है, कम से कम मतलब मेहनत करने में फिर अच्छा भी लगता है अगर सब्सक्राइबर आ रहा हो, लाइक आ रहा हो तो। ठीक है, तो यहाँ से अब पूरा ब्लोअर को खींच के बाहर निकाल लेंगे। तो देखो यहाँ पे कि मैंने ब्लोअर को अंदर से निकाल लिया, इस साइड से मैंने बाहर निकाला है। समझ गए दोस्तों, 2 रबर होता है जो कि मैंने फर्स्ट टाइम में दिखा दिया था। एक साइड में रहता है, एक फिर एक पेच होता है, बस 2 रबर नहीं होता है, 1 रबर 1 पेच होता है। तो उसको खोलेंगे तो बड़ी आसानी से बाहर निकल जाता है। अब देखो ये टूटा हुआ है, तो इस टूटा हुआ को हम कैसे सही करेंगे। ठीक है, ये टूटा रहता है ना तो आवाज़ करने लगता है ब्लोअर। ठीक है, तो इसको हम किस तरह से सॉल्व करेंगे मैं हर चीज़ डिटेल में बताया हूँ अपनी लॉन्ग वीडियो में, तो मेरे चैनल पे विजिट करें। थैंक यू।